कहानी हरे भरे जंगल में शुरू होती है, जहाँ एक सुंदर मोर अपने चमकते पंखों पर दिल से इतराने की आदत रखता है। मोर सुबह की धूप में पंख फैलाकर झूमता है और अपने आप को जंगल का सबसे खूबसूरत निवासी मानता है। मोर ने अपने मन में कहा कि उसकी सुंदरता ही उसकी सबसे बड़ी ताकत है और बाकी सब उससे कम है। चारों ओर चिड़ियां चहकती हैं, लेकिन मोर की नजरें अपने ही पंखों में खोई रहती हैं। हवा में हल्की सूखापन आना शुरू होता है। पेड़ के पत्ते चुपचाप प्यास की शिकायत करने लगते हैं। मोर ने आसमान की ओर देखा और सोचा कि बारिश अभी आएगी, इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है। चींटी पानी की बूंद ढूंढती दौड़ती हुई जाती है, मगर मोर अपनी शान में मुस्कुराता ही रहता है। कछुआ धीरज से चलता है और मोर को सावधानी की बात समझाने का इरादा करता है, पर मोर मन ही मन अनसुना कर देता है। दिन बीतते हैं, बादल दूर ही दूर घूमते हैं और जंगल की छोटी छोटी धाराएं सूखने लगती हैं। हिरन प्यास से परेशान है, पर सब धैर्य रखने की कोशिश करते हैं, जबकि मोर अपनी चाल में अभिमान बनाए रखता है। मोर ने सोचा कि उसके पंख बारिश बुला लेंगे और वो फिर से नाचता हुआ आसमान को लुभाने की कोशिश करता है। आसमान ने जवाब में चुप्पी रखी और गर्म हवा पत्तों को थका देने लगी। मोर के गले में सूखापन बैठता है और उसे एहसास होता है कि पानी सच में कम पड़ रहा है। एक छोटा गड्ढा दिखाई देता है जिसमें कीचड़ भरा है और मोर उसके पास रुककर सोच में पड़ता है। मोर ने मन में कहा कि कीचड़ उसके सुंदर पंखों को बिगाड़ देगा, इसलिए वो पीने से बचता है। धूप तेज होती है, मोर की चाल धीमी पड़ती है और आंखों में चिंता उतर आती है। थकान में मोर फिसलता है और उसके कुछ पंख कीचड़ से दागदार हो जाते हैं। मोर का दिल अचानक भारी हो जाता है। उसे अपनी शान पर पछतावा महसूस होता है। मोर ने सोचा कि सुंदरता से पहले जीवन बचाने की जरूरत है और वो विनम्रता की तरफ कदम बढ़ाता है। मोर धीमी आवाज में मन ही मन जंगल से माफी मांगने की इच्छा करता है और मदद लेने का साहस जुटाता है। चींटी पत्ते पर जमी ओस की बूंदें दिखाती है और मोर ध्यान से सीखने की चाह रखता है। मोर ने तय किया कि छोटी छोटी बूंदें भी कीमती हैं और वो पत्तों पर जमी ओस को संभालकर पीने लगता है। कौवा दूर के एक छोटे कुंड का रास्ता याद दिलाता है और मोर उसे धन्यवाद देने का भाव मन में रखता है। मोर सबके साथ चलने का संकल्प करता है, अपनी चाल धीमी रखता है ताकि छोटे साथी भी साथ चल सके। मोर बड़े पत्तों को छाया के लिए उठाता है और धूप से सबको बचाने की कोशिश करता है। गिलहरी सूखी टहनियां हटाती है और मोर उसके काम का सम्मान महसूस करता है। सब मिलकर एक छोटे कुंड के चारों ओर किनारे मजबूत करते हैं ताकि बचा पानी सुरक्षित रहे। मोर ने नियम बनाने की बात कही कि हर कोई बराबर बराबर धीरे धीरे पानी पिएगा। मोर आखिरी में अपनी बारी रखता है और दिल से धैर्य दिखाता है, जिससे सबके चेहरे खिल उठते हैं। मोर कीचड़ से न डरते हुए थोड़ा पानी पीता है और महसूस करता है कि विनम्रता कितनी सुख देती है। जंगल के मन में मोर के बदलाव के लिए अपनापन जगता है और सबके दिल हल्के हो जाते हैं। मोर शांत मन से आसमान को देखता है और मिलकर बारिश बुलाने की इच्छा रखता है। हवा धीरे धीरे ठंडी होती है और दूर कहीं बादल की रेखाएं उभरने लगती हैं। मोर ने सोचा कि अगर बारिश आए तो वो सबके लिए खुशी बांटेगा, खुद के लिए शान नहीं दिखाएगा। पहली बूंदें गिरती हैं और मोर अपने पंखों को छत बनाकर छोटे साथियों को ढकने की कोशिश करता है। जंगल रह रहकर मुस्कुराता है और मोर अंदर से कृतज्ञता की लहर महसूस करता है। बारिश तेज होती है और मोर का नृत्य खुशी का संदेश बनकर सबके दिलों तक पहुंचता है। पानी फिर से झीलों में भरता है और मोर अपने बदलते मन पर गर्व नहीं बल्कि आभार रखता है। मोर बारिश के बाद बीज बिखेरने में मदद करता है और नए जीवन की उम्मीद जगाता है। कहानी यही मुस्कुराकर कहती है कि सुंदरता नहीं, विनम्रता और मिलकर काम करना ही सबसे बड़ा सहारा है।